दोस्तों, एक बार एक आदमी विदेश से एक ऐसा कुत्ता खरीद कर लेकर आया जो बहुत सुंदर और समझदार था, जो केवल सूंघकर अपने मालिक और घर वालों को पहचान सकता था। मालिक ने कुत्ते को कहा, जाओ मेरे दोनों बच्चों को स्कूल से लेकर आओ। कुत्ता बच्चों को स्कूल से लेने जाता है और काफ़ी देर तक वापस नहीं आता, जिससे आदमी और उसकी पत्नी को काफ़ी चिंता होने लगती है और वो दोनों कुत्ते और बच्चों को ढूंढने निकल पड़े। और दूसरी तरफ कुत्ता इतने सारे बच्चों को लेकर आ रहा होता। जब बच्चों को देखा तो उनमें से 3 बच्चे उसकी नौकरानी के और 4 बच्चे उसकी पड़ोसी के, 2 बच्चे उसकी सेक्रेटरी के थे। उसकी पत्नी गुस्से में बोली, ये सारे बच्चे तुम्हारे हैं? और जवाब में आदमी बोला, ये तो मैं बाद में बताऊंगा, पहले ये बताओ कुत्ता हमारे दोनों बच्चों को क्यों नहीं लाया? प्यारी समझ गई। तो इसके बारे में आपकी क्या राय है? नीचे लाइक कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू।